जय हिंद फ्रेंड्स अनेक दिन व्यवधान पर भारत और अमेरिका मध्य एमती एक चुक्ति स्वाक्षर होगाकू जाउछि जहाँकि चाइनार नेभाल वारशिप एवं सबमरीन को आखि पिछुड़ाके जल समाधि करिपारे। हाँ फ्रेंड्स, भारत और अमेरिका मध्य 6टी नुआ P8i पोसाइडन विमान डील साइन करा जिवो। एही समय रे भारतीय नौसेना 12टी P8i पोसाइडन विमान व्यवहार करिथाए, किंतु वर्तमान एडिशनल 6टी P8i विमान आसीबा परे नौसेना निकटरे 18टी विमान सेवारे आसीजिवो, जहा फଳରେ भारतीय नौसेनार मेरीटाइम कैपेबिलिटी एवं सर्विलांस कैपेबिलिटी पूर्वापेक्षा अधिक शक्तिशाली हेबो। कार्यक्षम आवश्यकता एवं कूटनैतिक संपर्क द्वारा परिचालित एही चुक्ति नुआ दिल्ली एवं वाशिंगटन मध्यरे गभीर प्रतिरक्षा संपर्क को प्रतिफलित करे। विशेषकर भारत प्रशांत महासागर रे चीनर वर्धित नौसेना उपस्थिति को मुकाबिला करिबा पई बोइंग द्वारा तैयारी करा जायथिबा एही विमान अमेरिकन नौसेनार P8i पोसाइडन रो एक एडवांस वेरिएंट अटे। P8i पोसाइडन एक लॉन्ग रेंज मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट अटे। एथिरे उन्नत एंटी सबमरीन वारफेयर, एंटी सरफेस वारफेयर एवं गुप्तचर निरीक्षण एवं जांच बा ISR क्षमता रहिछि। एहा छडा एही विमान रे रिथियन P8i निरीक्षण राडार, टेलीफोनिक्स APS 143 ओशन आई राडार एवं एक चुंबकीय असंगति डिटेक्टर भली अत्याधुनिक सेंसर रे सज्जित रहिछि। P8i विमान बुड़ा जहाज एवं सरफेस रे थिबा युद्ध जहाज को चिन्हट, ट्रैकिंग एवं नियोजित करिबा पई एक गुरुत्वपूर्ण भूमिका ग्रहण करिथाए। एही विमान रो मैक्सिमम रेंज 8300 किलोमीटर अटे एवं 41000 फुट आकाश उपरे उड़ी पारे। वर्तमान नौसेना पई जो 6टी P8i पोसाइडन विमान किना जिवो ताहा पूर्वर विमान तुलना रे भारी एडवांस हेबो। एही विमान रे अत्याधुनिक लेटेस्ट सेंसर रो यूज करा जिवो। एही एडिशनल P8i विमान रे NASM-MR मिसाइल इंटीग्रेट करा जिवो। एही NASM-MR मिसाइल को DRDO द्वारा तैयारी करा जायछि। एठारे NASM-MR रो फुल फॉर्म हैला नेवल एंटीशिप मिसाइल मीडियम रेंज। एही NASM-MR मिसाइल रो रेंज 350 किलोमीटर अटे। वर्तमान स्थित विमान रे AGM-84L हार्पून मिसाइल लागिछि, जहा कि 200 किलोमीटर रेंज प्रोवाइड करिथाए, किंतु एडिशनल 6टी नुआ P8i पोसाइडन विमान रे 350 किलोमीटर रेंज रो NASM-MR मिसाइल इंटीग्रेट करा जिवो, जहा फଳରେ P8i पोसाइडन विमान रो फायर पावर पूर्वापेक्षा अधिक शक्तिशाली हेबो एवं शत्रु देशर बुड़ा जहाज, युद्ध जहाज एवं विमान वाहक युद्धपोत को अनेक दूररु टार्गेट करा जाय पारे। भारतीय नौसेना अनेक दिनरु एडिशनल P8i पोसाइडन विमान किनिबाकू चाहुथिला, किंतु DRDO द्वारा सही समय रे कुहा जायथिला C295 विमान को बेस करी नौसेना पई मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट तैयारी करा जिवो। तेणु सही समय रे P8i विमान रो चुक्ति को रोका जायथिला, किंतु नौसेना रो आवश्यकता को दृष्टि रे रखी पुनी थरे एही डील को साइन करिबा पई वार्तालाप आरंभ करा जायछि। तमिलनाडु रो आराकोनम रे थिबा INS रजाली स्थित भारतीय नौसेना रो पूर्व नौसेना कमांड अधीन रे 6टी अतिरिक्त P8i विमान नियोजित हेबाकू स्थिर करा जायछि। तेबे आपण माने कमेंट करी कहंतु भारत को केते संख्या रे मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट रो आवश्यक रहिछि एवं वीडियो जदी पसंद होइथिले वीडियो को लाइक शेयर करिबा सहित आम चैनल को सब्सक्राइब करने को भूलंतु नहीं। जय हिंद, थैंक्स फॉर वाचिंग।